up guys, it's me mkbranza back again yeah yeah YouTube upload My name is Sibu. yes ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ମୋ ପେଟକୁ। हेलो गाइस इट्स मी mkbranza डूड आज मु बहुत खुशी बहुत एक्साइटेड आज कहीं खुशी ना डूड एक्चुअली मु एक्सरसाइज करने को बहुत इच्छा थी मोर जिम रे जाको किंतु जाई पार नथले कहीं ना एटू बहुत बाट डूड जिम तो मु एक्चुअली एडमिशन कर दी थी किंतु जाई पार नथले डूड आ डम्बल्स के ऑर्डर कर दी तो ऑलरेडी पहुंची सारी आज वीडियो डूड मु माने रूम शूट करछे आज मो वीडियो मो रूम शूट करछे छोट रूमटा किंतु बहुत भलो रूम बहुत भल लागुची सो आज भी तुमको सही डम्बल्स सब अनबॉक्स करी डम्बल्स देख से डम्बल्स एक्सरसाइज करी आज तुमको दरकार डोर मु लिंक तले देदेवी तुम यदि ऑर्डर कर चेकआउट करदेव आर्डर करदेव बहुत कम प्राइस डोर 1000 टंका मात्र आ बहुत भल डम्बल्स आ बहुत भल लगुच तो जीवा देखा से डोर टाइम भी 11टा डोट आ11टार मु वीडियो शूट कर कहीं मोर ड्यूटी थिला तो काम थिला तो मु काम करूँ काम कर समय ही मोर डम्बल सम्बल सब पलि आसाला मिनिमम 7:30 बोधे पहुँची सारी ये तो ताको मु अनबॉक्सिंग करी डम्बल्स जाक तो तुम देख मंथली जिम रे 500 टका देवा बदल डूट घरे करवा बहुत बेटर आई थिंक तो से मु डम्बल्स ऑर्डर कर देछि एवं घर टू घरे ही एक्सरसाइज करी आछ गोटे डूड मु पाली तो से माछ तुमको देखीदेवी तुम देख से माछ को बहुत क्यूट माछ आ बहुत सुंदर ये तुम देख के लगुच सो धन्यवाद जो चैनल को सब्सक्राइब कर सो तो लेट्स गो एंड देखिए कौन डम्बल्स आउट एक्चुअली मोर डम्बल्स ये भले अच्छी आउ एटा मो मैनेजर सर दीपू भाई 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 तो मो सांग रूम में थिला आउ एबे हम मो रूम में लेके जीवु आम ऊपर नहीं आसलु मो रूम नहीं आसलु डम्बल सम्बल एटा हमर सिपो है खोल दम देबे अनबॉक्सिंग क्या आ 2 केजी डू जूम जूम देखो तीनटा सब भल से देखाबे जूम करियर छ जूम करना ना जूम कर जूम फाटी दो तू के उल्टिया देखौछु उल्टा अछि हां हां देखो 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 केजी डॉ हेलो तो आओ ये कौन मालिश होची हां तेल मालिश तेल मालिश 1000 टका डूड एते भलो सामान कर आ को कहबे देखिल डोड एट क्लिप अरे इधर तो बैग था ना तो बहुत हार्ड बैग कैरी बैग पड़ा नना हमर डम्बल्स माइले आ कोन कहबू केंद्रापड़ा सलमान खान सुंदरगढ़ सलमान खान कोट अछि एबे केंद्रापड़ा सलमान खान हम सिको है ई सिको है देखि सारे तुम सिक्स पैक देखेला हेलो देखेला ए बाप रे क्लिप एक कौन क्लिप बदलटा बस स्किपिंग टा बे क्लिप ना देना हमर जो पके लेबे एटा कोन एड़ा स्पॉन्सर दे मत दे एटा मु मारे बाबू
ଏ ଗ୍ଲୋଭ୍ସ ବି ମିଳୁଛି ଏଠି ହୁଁ ଆଉ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗୁଛି ଗ୍ଲୋଭ୍ସ ପିନ୍ଧିକି ଦେଖିବା 1000 ଟଙ୍କାର କିଛି ଖରାପ ବି ନାହିଁ ନା ନା ରେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ चार पाँच छः सात डूड एक्चुअली डम्बल्स 8टा अच्छी आ गोटे बार आ गोटे मारिया पे अपलोड माय कर नेम शिबू यस आपण देख पारथि मो पेट को जाकी बहुत बड़ा खाई खाई के बड़ होई खाई के बड़ होई जी तुम देखो ठीक है वो बॉडी रे देखो तो सुन वो बॉडी रे देखो तो खाली माउस गोटे मारिबो गोटे अरे ये पेट्रोल से बाहर के हाथ से ये जो ना ये जानी बोलते जानी छोटा जगह वाह वाह ओ लोग को भारी ना हां अरे तोतरे मारी हो भाई भाई मुझे मारी मुझे मो भाई मु तो दादा मो भाई की सब्सक्राइब करंतु लाइक करंतु बड़ा करंतु आ एमती भल पाया दे खांतु जबरे मो भाई आगु बढ़ु हां जदि जो भल लागो वीडियो टिके मोर सब्सक्राइब करो लाइक करो और शेयर करो जल्दी करियो बहुत